हेलो गाइस, मेरा नाम मलाडी। आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से हाजिर हूँ एक बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर। अगर मैं इस वीडियो के बारे में बात करूँ, इस वीडियो के अंदर मैं एक बहुत ही अच्छी जर्नी शेयर करने वाला हूँ। अगर मैं जर्नी के बारे में बात करूँ, आज मैं आपके साथ एक ट्रेन जर्नी शेयर करने वाला हूँ। अगर मैं ट्रेन जर्नी के बारे में बात करूँ, आज मैं आपके साथ लुधियाना से लेकर लखनऊ तक की जो जर्नी है वो शेयर करने वाला हूँ। अगर मैं रूट के बारे में बात करूँ, यहाँ से लुधियाना से जाएंगे बाई अम्बाला, बरेली और बरेली के रास्ते में पहुंच जाएगा लखनऊ। अगर मैं टाइम पीरियड के बारे में बात करूँ, यहाँ से मेरे को 14 से 15 घंटे लगने वाले हैं। अगर मैं ट्रेन के बारे में बात करूँ, गंगा सतलुज एक्सप्रेस के दिन आज हम ट्रेन जर्नी करने वाले हैं। तो चलिए इस ब्यूटीफुल जर्नी को शुरू करते हैं। भाई, अगर मैं गंगा सतलुज एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में बात करूँ, फिरोजपुर कैंट से 4:40 पर निकलती है और हमें तीसरे दिन पहुंचा देती है धनबाद जंक्शन। अगर मैं इस रूट के बारे में बात करूँ तो फिरोजपुर कैंट से बाया लुधियाना, अम्बाला कैंट, बरेली, लखनऊ, गया, बनारस, अयोध्या कैंट के रास्ते में धनबाद पहुंचा देती है। अगर मैं डिस्टेंस के बारे में बात करूँ, करीब करीब 1600 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो कवर करती है। 1600 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो ये कवर करती है। अगर मैं टाइम पीरियड के बारे में बात करूँ, 36 से 37 घंटे से लेती है ये फिरोजपुर कैंट से धनबाद जंक्शन पहुंचाने के लिए। तो चलिए हम वेट करते हैं गंगा सतलुज एक्सप्रेस का।
गाइस टाइम के बारे में बात तो 9-10 पीएम हो चुके हैं और हमारी गंगा सतलुज एक्सप्रेस पहुंच चुकी है सतलज जंक्शन के अंदर। अगर मैं प्लेटफॉर्म नंबर के बारे में बात करूँ, प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आई है। अगर मैं स्टॉप के बारे में बात करूँ, हमारा यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप दिया गया है। अगर मैं ऑन टाइम आई है ये गाड़ी, 1 भी मिनट लेट नहीं हुई। और मैं स्पीड के बारे में बात करूँ तो लुधियाना से लेकर सरंज जंक्शन तक 130 फ्लैट आई है। तो चलिए अब हम आपको डिपार्चर दिखाते हैं सरंज जंक्शन से। सो हेलो गाइस, टाइम हो चुका है 10:30 पीएम हो चुके हैं और हमारी गंगा सतलुज एक्सप्रेस ने कवर कर लिया है 257 किलोमीटर और पहुंच चुके हैं अम्बाला कैंट जंक्शन के अंदर। और यहाँ पर हमारा पहुंचने का टाइम था वो था 10:30। इनमें हमारी ट्रेन 60 मिनट्स डिले हो चुकी है। अगर मैं प्लेटफॉर्म नंबर के बारे में बात करूँ, प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर आई है। अगर मैं स्टॉप के बारे में बात करूँ, यहाँ पर हमारा 17 मिनट्स का स्टॉप दिया, इससे गंगा सतलुज एक्सप्रेस को दिया गया था। लेकिन एक्चुअली जो हुआ क्या है कि फॉग बहुत ज़्यादा आ चुकी है, इसलिए 17 मिनट्स का जो स्टॉप था उसको सिर्फ 2 या 3 मिनट के लिए गाड़ी को रोका गया और हमारे को डिपार्चर दे दिया गया।
क्योंकि बाहर फॉग बहुत ज़्यादा आ चुकी है। सो इसीलिए हम बाहर से रिकॉर्ड नहीं कर पाए। तो चलिए हम आपको अब हम जा रहे हैं सोने के लिए, क्योंकि रात को रिकॉर्ड वगैरह करने नहीं देते ये, खिड़की वगैरह ऑफ रहती है इसकी। तो मिलते हैं सुबह बरेली के अंदर, मॉर्निंग के अंदर आपको फिर से करते हैं रिकॉर्ड। तो गुड नाइट गाइस।
मॉर्निंग गाइस, टाइम हो चुका है 7:25 AM हो चुके हैं और हमारी गंगा सतलुज एक्सप्रेस ने कवर कर लिया है 622 किलोमीटर और पहुंच चुके हैं बरेली जंक्शन के अंदर। अगर मैं बरेली जंक्शन के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर हमारा पहुंचने का जो टाइम था वो था 5:25 AM था और हमारी ट्रेन 2 घंटे डिले हो चुकी है। और डिले का कारण एक ही है, वो है फॉग इतनी ज्यादा आ चुकी है कि हमारी ट्रेन धीरे धीरे चल रही है। दैट इज द रीजन। अगर मैं बरेली के प्लेटफॉर्म नंबर के बारे में बात करूँ तो प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आई है। अगर मैं स्टॉप के बारे में बात करूँ, यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप दिया गया है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो मेरे को लग रही है, अमृतसर से चलकर हावड़ा की ओर जाने वाली अमृतसर हावड़ा मेल हमारे पीछे पीछे चल रही है। और देखते हैं कहाँ तक वो हमारे को ओवरटेक करेगी। वो लुधियाना 1 घंटा लेट आई थी, हमारी ट्रेन गंगासतलुज एक्सप्रेस 1 घंटा पहले आई थी। तो देखते हैं कहाँ पर हमें ओवरटेक करती है। तो निकलते हैं बरेली जंक्शन से।
तो गाइस अगर मैं टाइम के बारे में बात करूँ 10 AM हो चुके हैं और हमारी गंगा सतलुज एक्सप्रेस ने कवर कर लिया है 755 किलोमीटर और पहुंच चुकी है हडोई जंक्शन के अंदर। अगर मैं हडोई जंक्शन के बारे में बात करूँ, यहाँ पर हमारी जो गंगा सतलुज एक्सप्रेस है वो प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर आई है। अगर मैं स्टॉप के बारे में बात करूँ, यहाँ पर हमारा 2 मिनट का स्टॉप दिया गया है। अगर मैं अभी तक का जर्नी एक्सपीरियंस के बारे में बात करूँ तो इस ट्रेन के अंदर साफ सफाई के मामले काफी पीछे है। अगर मैं स्पीड के बारे में बात करूँ तो स्पीड भी इसकी नॉर्मल ही है, ज़्यादा फास्ट नहीं है। बेगमपुरा एक्सप्रेस यहाँ से लुधियाना से 1 घंटा पहले चली थी और वो लखनऊ क्रॉस कर चुकी है। और अमृतसर हावड़ा मेल, जो कि अमृतसर से हावड़ा के बीच में चलने वाली ट्रेन है, वो 1 घंटा देरी से चलती है यहाँ वहाँ से लुधियाना से, और वो इसको ओवरटेक करने के नज़दीक पहुँच चुकी है। सो इट्स नॉर्मल ट्रेन, स्पीड भी इसकी नॉर्मल है, साथ साथ भी ठीक ठाक है, ज़्यादा अच्छी नहीं मिल सकती। बाकी निकलते हैं यहाँ से हडोई जंक्शन से। सो गाइस अगर मैं गंगा सतलुज एक्सप्रेस के टिकट प्राइस के बारे में बात करूँ, अगर आपने फिरोजपुर कैंट से लेकर धनबाद तक इसके स्लीपर क्लास के अंदर अगर आपने सफ़र करना है तो आपको देने पड़ेंगे करीब 700। अगर आपने इसके थर्ड एसी के अंदर ट्रैवल करना है तो आपको देने पड़ेंगे करीब 1800। अगर आपने इसके सेकंड एसी के अंदर ट्रैवल करना है तो आपको देने पड़ेंगे करीब 2600। अगर आपने इसके फर्स्ट एसी के अंदर आपने ट्रैवल करना है गंगा सतलुज एक्सप्रेस के अंदर फिरोजपुर कैंट से लेकर धनबाद जंक्शन तक, तो आपको देने पड़ेंगे 4300। मीन्स अगर आप मेरी रेकमेंड मानो तो आपको थर्ड एसी के अंदर जाना चाहिए। अगर आप स्लीपर के अंदर करोगे तो स्लीपर के अंदर आपको इतना काफ़ी मुश्किलें आ जाती हैं, बिकॉज आउटसाइडर्स बहुत ज़्यादा घुस जाते हैं उस स्लीपर के अंदर। सो मेरी रेकमेंड तो है थर्ड एसी के अंदर ही आपको ट्रैवल करना चाहिए अगर आपने फिरोजपुर से लेकर धनबाद तक ट्रैवल करना है। तो चलिए मिलते हैं हम आपको लखनऊ के अंदर।
तो हेलो गाइस, हमारी गंगा सतलुज एक्सप्रेस ने कवर कर लिया 857 किलोमीटर और पहुंच चुकी है लखनऊ के अंदर। अगर मैं लखनऊ के प्लेटफॉर्म नंबर के बारे में बात करूँ, प्लेटफॉर्म नंबर 5 पर आई है। अगर मैं स्टॉप के बारे में बात करूँ, यहाँ पर हमारा 10 मिनट का स्टॉप दिया गया है गंगा सतलुज एक्सप्रेस पर, और हम यहाँ पर यहीं पर ही हमारी जर्नी जो है एंड करने वाले हैं। आपको कैसे लगी इस जर्नी को कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना, बिकॉज मेरे को तो ये जर्नी ओके ओके लगी। इसकी ट्रेन की स्पीड भी नॉर्मली है और साथ में भी इतनी अच्छी नहीं है, तो मेरे को तो नॉर्मल जर्नी लगी, ज़्यादा अच्छी नहीं लगी। आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। ऐसी और वीडियो देखने इस चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।